ये अल्लाह का मेरे ऊपर फजल है। मैं बड़े बड़े घरों में भी जाता हूं, करोड़पति लोगों से मिलता हूं, उनसे मैं कभी मुतासिर अल्हम्दुलिल्लाह नहीं होता। काश मेरी ये लाइफ होती का। मैं समझता हूं यार अल्लाह ने मुझे जो जिंदगी दी है मैं उसका मुस्तहिक नहीं था, मेरी हैसियत से करोड़ा गुना ज्यादा अल्लाह ने दे दिया। मैं तो इसका मुझे तो इसका डर लगा रहता है कि अल्लाह कहेगा तुझे ऐसी जिंदगी हमने मजे की दे दी है, कमबख्त तू अपने अमाल तो देख।